भूख अगर आपकी बंद हो चुकी है तो इस जगह पे आपको तनाव रहेगा, और साथ ही साथ अगर आपको बार बार डकारें आती हैं, यहाँ पे भारीपन साथ के साथ रहेगा, तनाव रहेगा, ऐसा लगेगा जैसे गांठें बन गई हो अंदर, और साथ ही साथ आपका पेट भी साफ नहीं होगा। हम इसको घर बैठे कैसे ठीक करें? तो सबसे पहले हमें इसके अपोजिट पैर को ऐसे फोल्ड करना है, और यहां से ये जो मैंने मार्क किया है इसके ऊपर अंगूठा रख के ऐसे इस एक हाथ से पकड़ के और ये खींच के नीचे तक लेके जाना है। ये ऐसा करने से आपकी जो डकारें आती हैं बार बार, और साथ ही साथ आपकी भूख जो कम है उसमें आपको सुधार लगेगा।